एक लॉक ऐसे ही चेंज कर दी। सैमसंग डैम में पानी जाके टैप कंप्लीट शट डाउन हो गया था, कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं हो रहा था। देखा तो उसमें एक लॉक ऐसी डैमेज हो गया। इसको रिप्लेस करने के बाद सैमसंग टैप कंप्लीट चालू हो गया विदाउट एनी डेटा लॉस, विदाउट एनी रिस्क। तो कस्टमर का जो डेटा था वो भी विदाउट एनी लूजिंग कंप्लीट रिकवरी हो गया, इंक्लूडिंग अभी टच भी काम कर रहा है वाटर डैमेज होने के बाद। तो ऐसा कुछ भी है तो प्रॉब्लम को रिसॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।